देखिए गाइस, चैनल जोड़ने का बेस्ट ट्रिक। ऐसे जोड़ने पर सीधा होगा पूरा। गाइस, आपको पहले से पता था ये ट्रिक तो कमेंट करें। गैप करने से वेल्डिंग मजबूत होगा, टूटेगा नहीं। ऐसे ही टिप्स और टेक्निक और आइडिया के लिए हम सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। देखिए गाइस कितना फिनिशिंग काम हुआ। सपोर्ट करें गाइस प्लीज़।